Greetings, dear students. I hope all of you are fine and safe at home. Dear students, today we will start with English reader work. We will start our fourth chapter, The Fox and the Grapes. All of you have listened the story, The Fox and the Grapes. So, The Fox and the Grapes is a poem. Or you can say, this poem is known as a fable. What is the meaning of fable? Fable means a short story with a moral at the end. So, let's start with the reading of the poem. One summer's day, a fox was passing through an orchard, faint he was and hungry too, when suddenly his keen eye chanced to fall upon a bunch of grapes upon the wall. "Ha, just the thing," he said. "Who could resist it?" He eyed the purple cluster, jumped and missed it. "Hum," he coughed. "I will take more careful aim." And he sprang again. Results were much the same. Although his leaps were desperate and high. At length he paused to wipe a tearful eye and shrug a shoulder, "I'm not dry," and lunch it bound to come within the hour. "Besides," he said, "I'm sure those grapes are sour." So 13 lines are there in the poem. We will divide it in two stanzas. First stanza, one summer's day up to missed it. Firstly, I will explain it. In this stanza, many new words are there. Underline these words. In second line, orchard. Orchard kya hota hai? Garden. Means ek aisa place jahan par fruits aur tree jo hai wo grown hote hain. Usko hum kya kehte hain? Garden kehte hain. Next is faint. इसको भी अंडरलाइन कीजिए. What is the meaning of faint? Faint meaning is weak. In third line, keen word is there. Means very sharp. In fourth line, bunch of grapes. Bunch of grapes. What is this? It is a collective noun. In next line, resist word is there. Meaning of resist is control oneself. Or to stop ourselves. Fine. In next line, he eyed. Eyed ka matlab kya hota hai? Looked. Kisi cheez ko dekhna. Cluster. Cluster kya hota hai? Bunch. Cluster ko underline kijiye. Eyed ko underline kijiye. Dekho, is poem mein kya kehna cha raha hai wo? Ye jo poem hai, ek bahut hi famous fable hai. Jo ki ek short story hoti hai. Wo kya keh raha hai ki on a summer day. Ek summer day hai. A hungry fox was walking in the forest. जो फोक्स है वो हंग्री है और फॉरेस्ट में चल रही है. एंड ही वॉज ट्राइड एंड ड्यू टू हंगर ही वॉज फीलिंग टू वीक एज ही वॉज वॉकिंग. उसको जो है भूख भी लगी है, वो अपने आप में कमजोरी भी महसूस कर रही है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा चलती जा रही है. देन ही रीच्ड एन ऑर्चर्ड, एक गार्डन में पहुँच जाती हैं. द प्लेस वॉज फुल ऑफ ग्रेप फ्रूट ट्रीज. और गार्डन में पहुंचती है, वहाँ पर बहुत से ट्रीज हैं. किस चीज़ के ट्रीज हैं? ग्रेप्स के ट्रीज हैं. हिज आइज स्पार्कल्ड व्हेन ही सॉ द डिलीशियस बंच ऑफ ग्रेप्स हैंगिंग ऑन द वॉल. एकदम से उसके आइज जो है ना वो स्पार्कल करते हैं. उसकी जो शार्प आइज हैं वो देखती हैं कि यहाँ पर बहुत सारे जो हैं ग्रेप्स के ट्रीज हैं. द ग्रेप्स वर ब्यूटिफुल पर्पल कलर. अब जो ग्रेप्स हैं वो किस कलर के हैं? पर्पल कलर के हैं. As he was too hungry, the grapes looked even more tempting to him. He thought to himself that
food is what he wanted as he was hungry. And these grapes looked very delicious. उसको ऐसा लगता है कि जो grapes हैं ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, तो ये खाने में भी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे. एकदम से उनके bunch की तरफ देखती है और अपने आप को रोक नहीं पाती हैं. He was not able to stop himself from eating those grapes. उसको ऐसा लगता है कि अब तो मैं नहीं रुक पाऊंगी. So he jumped again to get the high-reached grapes, but he missed it. लेकिन जो है वो बार बार जंप करता है उसको पाने के लिए, बट उसको मिस कर पा रहा है. क्यों मिस कर दिया उसको? क्योंकि जो वॉल है वो बहुत ज़्यादा हाई है और जो बंच ऑफ ग्रेप्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा ऊपर हैं, तो इसीलिए उसको कैच कर पाना उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है. नाउ द सेकेंड स्टेंजा, हम ही कफ्ड. अब एकदम से वो यूँ करती है हम, और एकदम से जैसे कफिंग करते हैं, खांसी की आवाज़ करते हैं, इस तरह से वो साउंड करता है. आई विल टेक मोर केयरफुल हिम एम. अब उसको ऐसा लगता है कि इस चीज़ के लिए मुझे और भी ज़्यादा जो है केयरफुल होना पड़ेगा. सो ही जंप अगेन एंड अगेन टू गेट द हाई रीच्ड ग्रेप्स, बट ही मिस्ड इट. एंड देन ही स्टार्टेड कफिंग एंड थॉट टू ट्राई वंस मोर. और सोचता है कि मैं एक बार दोबारा से जो है ट्राई करता हूँ. दिस टाइम ही टुक अ केयरफुल एम एट द ग्रेप्स. बहुत ही ज़्यादा केयरफुल हो जाता है. एंड स्प्रैंग अगेन, रिजल्ट्स वर मच द सेम. और दोबारा से स्प्रैंग का मतलब होता है जंप करना, फिर से जो है जंप करता है, लेकिन रिजल्ट जो है वही का वही रहता है, सेम रहता है जैसा कि पहले था. ऑल दो हिज लीप्स वर डिस्परेट एंड हाई. लेकिन कोशिश उसने की, फेल भी हुआ, बट हिज जंप्स वर हाई एंड ही केप्ट ऑन ट्राइंग. लेकिन उसको जो है बार बार ट्राई करे जा रहा है वो. क्या है डेस्परेट? मतलब टू वॉन्ट समथिंग, किसी चीज को प्राप्त करने की इच्छा होना. एट लेंथ ही पोस्ट टू वाइप अ टीयरफुल आई एंड श्रग अ शोल्डर, आई एम नॉट ड्राई. अब वो क्या सोचता है, लास्ट में क्या सोच रहा है? ही टू ट्राइड एंड स्टार्ट एट द ग्रेप्स. ही वॉज स्वीटिंग एंड टीयर्स रोल डाउन हिज आइज. जैसे आंखों में आंसू आ जाते हैं उस टाइप से उसके आइज में हो जाता है. ही न्यू दैट Now he will not able to reach those delicious grapes. अब उसको ऐसा लगता है कि यहाँ पर पहुँच पाना बिल्कुल ही मुश्किल है. So he gave up. He paused. Stop हो जाना. Pause मतलब stop कर देना. तो जो है वहाँ पर वो stop हो जाता है. And as he was unable to get what he wanted. अब जब उसको ऐसा लग रहा है कि वो इस चीज़ को नहीं, उसको नहीं मिलने वाला है. He consoled himself and said that he will surely find some lunch within a hour. And then मीन्स एंड श्रग अ शोल्डर, आई एम नॉट ड्राई. अब वो क्या कर रहा है कि छोड़ दिया उसने उस चीज़ को. उसको लगता है कि मिलना तो है नहीं, तो इस चीज़ के बारे में सोचना छोड़ देता है. और क्या सोचता है कि थोड़ी देर के बाद मेरा लंच तो आ ही जाएगा, एंड लंच इज़ बाउंड टू कम विद इन वन आवर. उसको ऐसा लगता है कि एक घंटे के बाद मुझे जो है लंच मिल जाएगा, और मैं इतना भी हंग्री नहीं हूँ कि मैं इन ग्रेप्स के लिए जो है बार बार जंप करूँ. बिसाइड्स ही सेड, आई एम श्योर दोज ग्रेप्स आर सोर. अब जब उसको ऐसा लग रहा है कि, तो लास्ट में क्या बोलता है, ये जो लाइन है लास्ट लाइन, दिस लाइन टेल्स अस द मोरल ऑफ द पोम. द फोक्स हैड द डिज़ायर टू गेट द ग्रेप्स. उसकी इच्छा थी कि वो उसको ले, ग्रेप्स को लें, बट बिकॉज ही वॉज अनेबल टू गेट इट. लेकिन उसको नहीं पा सका, वो अनेबल हो गया उसको पाने में. देन ही स्टार्टेड हेटिंग द ग्रेप्स. उस टाइम उसने क्या सोचना शुरू किया कि द ग्रेप्स आर सोर, कि जो ग्रेप्स हैं वो कैसे हैं, खट्टे हैं. सो डियर स्टूडेंट्स, दिस इज द पोम दैट वॉज रिटन बाय जोसेफ लॉरेन. एंड अगेन आई एम टेलिंग, दीज टाइप ऑफ पोम्स आर नोन एज द फेबल. वट इज फेबल? फेबल मीन्स शॉर्ट स्टोरी. ये पोम भी है, साथ साथ एक शॉर्ट स्टोरी भी है. आई एम एक्सप्लेनिंग द कंप्लीट पोम अगेन, लिसन केयरफुली. हु इज द poet of this poem? Joseph Lauren. What is the name of the poem? The Fox and the Grapes. In first stanza, the poet says that summer day means garmi ka din hai. Ek fox jo hai wo forest se ja raha hai. Aur kahan par pahunch jata hai? Ekdam se garden mein pahunch jata hai. Apne aap ko chalte chalte bahut hi zyada hungry aur weak feel karta hai. अब अचानक से वो क्या देखता है विद हिज कीन आइज. कीन मैंने बताया कि शार्प आइज.
बंच ऑफ ग्रेप्स, ग्रेप्स के बंच को देखता है जो कि वॉल के ऊपर हैंग थे। अब वो क्या सोचता है, अपने आप को रोक नहीं पा रहा है, वो जल्द से जल्द उनको पाना चाहता है। तो वो क्या करता है, ही लुक द पर्पल क्लस्टर, उन बंचिस को देखता है। वो बंचिस किस कलर के हैं, पर्पल कलर के हैं। जंप करता है बट मिस कर देता है। आफ्टर दिस इन सेकेंड स्टेंजा व्हाट ही डिड, कफ की साउंड करता है और बोलता है आई विल टेक मोर केयरफुल एम। अब अपने एम को कंप्लीट करने के लिए उसको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ेगा, मतलब वो सोचते हैं कि मुझे अब और ज़्यादा कूदना पड़ेगा, और ज़्यादा जंप करना पड़ेगा। उसके बाद फिर वो अगेन स्प्रैंग करता है, स्प्रैंग मैंने बताया जंप, लेकिन रिजल्ट जो था तब भी वो सेम रहा। उसके बाद अब उसको क्या लगता है, अंदर से तो वो चाहता है कि वो इस चीज़ को ले लें, लेकिन उसकी आइज़ में जो है टीयर्स आ जाते हैं, आंसू आ जाते हैं, उनको वाइप करता है और ख़ुद को वहीं पर स्टॉप कर देता है। और अब वो क्या सोचता है कि कई बार हमारे साथ भी ऐसा होता है कि जब हमें ऐसा लगता है कि अभी तो ये काम हो ही नहीं पा रहा, तो हम ये सोचते हैं कि छोड़ो, लीव इट। ऐसा ही उसने सोचा। अब वहाँ पर वो क्या सोच रहा है कि मैं इतना भी हंग्री नहीं हूँ कि मैं सिर्फ इन्हीं ग्रेप्स को जो है खा करके अपनी भूख को मिटाऊंगा, अभी थोड़ी देर के बाद एक घंटे में मुझे लंच मिल ही जाएगा। तो ऐसा सोचते हुए अपने मन को मार देता है, जो उसने डिज़ायर की ग्रेप्स को पाने की, उस चीज़ को वो ख़त्म कर देता है, एंड कर देता है, ये सोच के कि अपने मन में वो ये सोच लेता है कि मैं तो ये कर ही नहीं सकता। और क्या कहता है लास्ट में, द ग्रेप्स आर सोर, कि अंगूर जो हैं वो खट्टे होंगे, खाने में अच्छे नहीं होंगे, तो मुझे चाहिए ही नहीं। क्या उसने ऐसा ठीक किया? नो, उसको इसके लिए और कोशिश करनी चाहिए थी, हार्डवर्क करना चाहिए था। बिकॉज नथिंग इज इम्पॉसिबल, एवरीथिंग इज पॉसिबल। फाइन, ओके डियर स्टूडेंट्स, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।